आर्क वेल्डिंग किसे कहते हैं? आर्क वेल्डिंग किसे कहते हैं? हो गया, आंसर लिखिए। आर्क वेल्डिंग कटाई दीजिएगा। जो वेल्डिंग इलेक्ट्रोड के द्वारा किया जाता है, जो वेल्डिंग इलेक्ट्रोड के द्वारा किया जाता है, जो वेल्डिंग इलेक्ट्रोड के द्वारा किया जाता है उसे आर्क वेल्डिंग कहते हैं। जो वेल्डिंग इलेक्ट्रोड के द्वारा किया जाता है उसे आर्क वेल्डिंग कहते हैं। जैसे E701A डैश E6013 डैश 7016 E7016 हाँ E7016 डैश E304